खांसी के लिए इसको हमें मेडुला जो है 5 बार हमें 5 मेडुला करना होगा। 5 मेडुला में अगर हम सिंगल उंगली से करेंगे तो ये 10 बार घिसाई होगी इसकी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसी तरह दाहिनी तरफ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। जिसको भी खांसी आ रही है इसे भी आ रही है तो हमें 5 मेडुला करना है। 5 मेडुला में यानी 10 बार। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर राइट साइड 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसी को 1-1 मिनट पे 3 बार दोहराना है। 3 बार दोहराइए और खांसी ठीक हो जाएगी। दिन में 4 से 6 बार करिए। धन्यवाद। करके देखिए, लाभ लीजिए।